देखिए जिस मंदिर में गणेश जी होते हैं, ये देखिए गणेश जी हैं, ये माता पार्वती जी हैं, ये भैरवनाथ हैं, और ये विष्णु भगवान है, ये भोलेनाथ है। ये गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज चरितमानस में शिवलिंग का पूजा भी किए थे। ये अपने हाथ से बैठा है शिवलिंग। ये तुलसी घाट पे मंदिर अंदर है। इसका महत्व बहुत बड़ा है। ये मोक्ष के हैं, जिसे किसी को मोक्ष चाहता है, जिसे शरीर में कोई दिक्कत है, परेशानी है, तो यहाँ इनको जल चढ़ाने से, और 11 बार हनुमान चालीसा, 11 बार बृजंग बाण पाठ, सुंदरकांड 11 मंगल आके सुनाना होता है, 11 मंगल, और हनुमान बाहु 44 पाठ एक दिन के अंदर 44 भरना, तो 44 दिन आकर इनको हनुमान बाहु का पाठ सुनाना होता है। शिवलिंग बहुत पुराना है, देख लीजिए। हर हर महादेव बोलिए कमेंट में। दिख रहे कितना शिवलिंग है, ये देखिए माता पार्वती। आपको लगेगा नहीं ऐसा, शिवलिंग बहुत प्राचीन है। और इनके बाद ये देखिए गौरी माता है, गौरी माता, नंदी जी, और ये माँ कामाख्या है। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। श्री राम जय राम, जय जय राम, श्री राम जय राम, जय जय राम। देख रहे हैं ये भोलेनाथ हैं, और ये महामृत्युंजय मंत्र हैं। ओम त्र्यंबकम जरामहे सुगंधि पुष्टिवर्धनम उर्वारुकबंधना मृत्युर्मुक्षीयमामृतात्। मृत्युंजय महादेव की जय। दर्शन करी बाबा का। सर्वमंगल मांगल्ये शिवे साधिके शरण्ये गौरी नारायणी नमस्ते। बाबा जन्मा कल्याणकारी। नमः शिवाय, नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। श्री राजा रामचंद्र भगवान की नमः। मेरा नाम बटू महाराज सरकार, मैं शिवलिंग का दर्शन करा रहा हूँ। सब प्राचीन चीज का, जो चीज गुप्त में है मंदिर, उसे मैं आप लोग को दिखाऊंगा, दर्शन करूंगा। आप लोग शेयर वीडियो करिए, कमेंट भी करिए। हर हर महादेव।